आयुर्वेद हमेशा वात पित्त कफ दोषों के बैलेंस पर काम करता है। आयुर्वेदिक कफ सिरप टोटली नेचुरल इंग्रेडिएंट से बनती है। इसमें किसी तरह का हार्म जो होता है वो बॉडी में नहीं होता है। स्पेशली ये बच्चों के लिए भी सेफ़ होती है। इसमें किसी भी तरह का नींद या फिर आलस वाली जो मेडिसिन है वो नहीं मिलाई जाती। ये बेसिकली जो है वो पाचन शक्ति को इम्प्रूव करती है, यानी बलगम जो नाक या छाती में कंजेशन करता है उसको भी डिसॉल्व करती है। 3 सप्ताह से कम टाइम की खांसी में यूज़ कर सकते हैं। इसमें बेसिकली मुलेठी, तुलसी, पीपली होता है। इसमें जो है वो एडल्ट में जो डोज़ है वो 15 से 20 ml है, बच्चों में 5 से 10 ml, या फिर फिजिशियन की कंसल्टेशन के साथ